Hello, assalamu alaikum to all of the students. I am Parvez Ahmed, starting my video lectures in chemistry. And today my lecture will be devoted to the class 12 students, which I am starting from electrochemistry portion. So let us begin. First, the introduction portion of electrochemistry. So what is an electrochemistry? First, we should know it. So as per the definition of the electrochemistry, we say that it is that branch of physical chemistry which deals with the study of production of electrical energy, production or generation, from the energy, once the energy released by spontaneous chemical reactions. So we should justify what actually the spontaneous chemical reactions are, and the consumption of. So there are two parts in it, in studying the electrochemistry. Second part is from starting from here. And the consumption of electrical energy in bringing out non-spontaneous chemical reactions. So this is the foolproof definition of electrochemistry. So while dealing with the definition, we say that it is that branch of physical chemistry, physical portion mein humme padhte hain physical chemistry mein, which deals with the study of production of electrical energy. Electrical energy produce hoti hai kahan se? From the energy released by spontaneous chemical reactions. I may say what actually the spontaneous chemical reactions are. And the second part is what? The consumption of electrical energy. Electrical energy consume hoti hai yahan pe and bring out non-spontaneous chemical reactions. Kaun si reactions carry out karne ke liye? Non-spontaneous chemical reactions. Clear? So basically agar hum kahenge ki electrochemistry jo hai isme do parts hai, ek hai electrical energy aur hai chemical energy. Clear? To kaise hame electrical energy produce hoti hai from the spontaneous chemical reactions, theek hai, aur kaise ये electrical energy consume होती है in carrying out non-spontaneous chemical reactions, उस portion of chemistry को हम कहते हैं electrochemistry portion, और वो हम study करते हैं electrochemistry portion में. जैसे मैं अगर यहाँ पे clear कर लूँ spontaneous reactions क्या होती है, first you should know it. Already this is a topic in your class 11th in thermodynamics unit, but here at least we should know a little bit about it to know the exact definition of the electrochemistry. So, if we talk about spontaneous reactions, we say that these are the chemical reactions, these are the reactions, these are physical processes, but here we have to deal with chemical reactions, so we will say that spontaneous chemical reactions are the chemical reactions which have a natural tendency, a natural urge, or an inert quality that they go themselves. उनको हमें कोई फोर्स किसी एनर्जी की जरूरत नहीं पड़ती है. We don't need heat energy, we don't need light energy, we don't need electrical energy for carrying these spontaneous reactions. Just हम mix up करते हैं reactants को, chemical reaction खुद ब खुद होती है, and we are getting the product. So no need of any source of electrical energy to be provided to the reactions to be spontaneous, because spontaneous reaction खुद ब खुद जाती है. तो अगर मैं कहूँगा, if I'm saying what actually the spontaneous processes, reactions which have natural tendency or urge to occur of its own, ठीक है, जो खुद ब खुद जाती है, उन रिएक्शंस को हम कहते हैं स्पॉन्टेनियस केमिकल रिएक्शंस. अगर मैं एग्जांपल दूंगा यहां पे, इफ आई एम टेकिंग कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन, ओके, तो एक्वस सॉल्यूशन मींस दैट कॉपर सल्फेट इज डिसॉल्वड इन द वाटर. तो ये कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन अगर मैं इसमें जिंक डालूंगा ग्रैनुलर फॉर्म में, जिंक इज
जिंक ग्रैनुल्स में इसमें ऐड करूंगा, तो रिएक्शन यहां पे जाती है. दिस इज सिंपल सॉर्ट ऑफ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन वेयर दिस कॉपर इज डिस्प्लेस्ड बाय द जिंक. सो व्हाट वी आर गेटिंग जिंक सल्फेट प्लस वी आर गेटिंग द मेटल कॉपर. मीन्स दैट अगर हम एक बीकर लेंगे जिसमें हम कॉपर सल्फेट सोल्यूशन लेंगे, ठीक है, तो ये कॉपर सल्फेट सोल्यूशन ब्लू इन कलर होता है, ठीक है, तो फिर इसमें अगर मैं जिंक ग्रैनुल्स ऐड करूंगा, ठीक है, तो जब मैं इसमें जिंक ग्रैनुल्स ऐड करूंगा तो स्लोली स्लोली ये कलर जो कॉपर सल्फेट का है ये फेड हो जाएगा. इट शोज अस दैट रिएक्शन इज हैपनिंग. सो व्हाट इज हैपनिंग एक्चुअली द फेडिंग ऑफ द कलर इज बिकॉज ऑफ द फॉर्मेशन ऑफ जिंक सल्फेट. और फिर यहां पे हमें कॉपर डिस्प्लेस होगा फ्रॉम द कॉपर सल्फेट एंड वी आर गेटिंग द मेटलिक कॉपर. और ये मेटलिक कॉपर हमें यहां पे नीचे मिलेगा विद द ब्राउनिश दिस ग्रैनुल्स हमें यहां पे मिलेंगे कॉपर के. सो ये जो रिएक्शन है अगर हम देख बताएंगे यहां पे ये रिएक्शन जो है ये स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है. यहां पे कोई भी एनर्जी हमें नहीं देनी पड़ती है इस रिएक्शन को कैरी आउट करने के लिए, ये खुद ब खुद ही रिएक्शन जाती है, ठीक है. सो दिस इज अ स्पॉन्टेनियस रिएक्शन. और साथ साथ यहां पे एनर्जी भी रिलीज होती है, एनर्जी इज ऑल्सो रिलीज्ड. सो वी आर गेटिंग द प्रोडक्ट्स एंड वी आर गेटिंग द एनर्जी. तो बात यहां पे यही है कि इट डील्स विद स्टडी ऑफ जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी फ्रॉम द एनर्जी रिलीज्ड बाय स्पॉन्टेनियस केमिकल रिएक्शन. जो यहाँ पे स्पॉन्टेनियस रिएक्शन हुई, यहाँ पे जो ये एनर्जी रिलीज हुई, इस एनर्जी को कैसे हम कन्वर्ट करते हैं इन टू द इलेक्ट्रिकल एनर्जी, दैट वी आर स्टडिंग इन इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री पोर्शन. सो यहाँ पे एनर्जी जो रिलीज होती है वो हम कन्वर्ट करते हैं इन टू इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, एंड वो हम स्टडी करते हैं इन इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री पोर्शन, ठीक है. सो दैट इज द स्पॉन्टेनियस रिएक्शन. सो इसी तरह अगर हम नंबर सेकंड रिएक्शंस बताएंगे, व्हाट आर नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शंस. तो नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शंस होती है वो रिएक्शंस जिनकी कोई नेचुरल टेंडेंसी नहीं है, होती है कि वो खुद ब खुद जाए, उनके लिए हमें एनर्जी देनी पड़ती है. वी हैव टू यूज एनर्जी टू ड्राइव सच रिएक्शंस. सो हियर आई कैन से दे रिक्वायर एन एक्सटर्नल एजेंट to occur in nature. Yeah, they don't have any natural tendency or urge to occur of its own, so they require their energy driven processes. Yahan pe energy hame deni padti hai in reactions ko carry out karne ke liye. To non-spontaneous process mein agar hum example ke taur par denge, if I am taking an example of water, theek hai, to ye water jo hai agar main isko डिसइंटीग्रेट कर लूं, इसको ब्रेक डाउन में करूंगा बाय इनटू हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन, क्योंकि ये हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का बना है, सो दिस वुड बी द रिएक्शन. और अगर हम देखें क्या ये नेचर में एग्जिस्ट होती है ये प्रोसेस, क्या ये रिएक्शन होती है नेचर में खुद ब खुद, तो आंसर इज नो, ये रिएक्शन नहीं होती है नेचर में ऑफ इट्स ओन, ठीक है, अनटिल एंड अनलेस वी आर यूजिंग हियर द इलेक्ट्रिकल एनर्जी. मीन्स दैट व्हेन इलेक्ट्रिक energy or electric discharges passed through water, then only we are getting the hydrogen and oxygen, or else if we are not using any sort of energy here we will not get hydrogen and oxygen. So this is a non spontaneous reaction. So ye non spontaneous reaction ka matlab kya hai, wo process wo reaction jo khud ba khud nahi jaati hai balki hame usko energy deni padti hai. To ab hamara dusra part aaya the consumption of electrical energy. Hum kya study karte hai electrochemistry mein, the consumption of electrical energy in bringing out non-spontaneous chemical reactions. Kaise hum non-spontaneous chemical reactions ko carry out karenge, usme hum electrical energy ko use karte hain taki wo reaction carry out ho jaye, aur wo hum study karte hain in electrochemistry. So this is a broader definition of an electrochemistry. Kya ki that branch of physical chemistry which is dealing with the study of production or generation of an electrical energy from the energy released by spontaneous chemical reaction. Kaise spontaneous reaction hai jab khud ba khud jati hai, energy wahan pe release hoti hai, aur kaise wo energy hum convert karte hai electrical energy mein, and the consumption of the electrical energy, aur kaise electrical energy consume hoti hai kin mein, in bringing out non spontaneous chemical reaction, non spontaneous chemical reactions ko carry out karne mein, theek hai. So this is all about the introductory portion of electrochemistry. Ya agar hum isme nutshell mein batayenge इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री क्या है, देन वी कैन से इट इज एन इंटर रिलेशनशिप बिटवीन इलेक्ट्रिकल एनर्जी एंड केमिकल एनर्जी, ठीक है. तो हम फिर ऐसे भी बता सकते हैं कि इट इज एन इंटर इन नॉट श्योर वी कैन से दैट या इन ए सिंपल सेंस वी कैन से दैट
Electrochemistry is that branch of chemistry, physical chemistry, which deals with the study of interrelationship between the electrical energy and the chemical energy, and their interconversion into one another. Means that how chemical energy is getting converted into electrical energy and how electrical energy is getting back converted into the chemical energy, that we are studying under electrochemistry. Clear? One more point yahan pe main kehna chahunga wo ye hai ki jab bhi koi bhi chemical reaction kyun na ho jisme either hame electrical energy deni pade या इलेक्ट्रिकल एनर्जी वहां पे प्रोड्यूस होती है वहां पे डेफिनेटली केमिकल रिएक्शन जो भी हमारे पास केमिकल प्रोसेस है व्हिच इज इन्वॉल्विंग इधर प्रोडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी और इज इन्वॉल्विंग द कंजक्शन ऑफ द इलेक्ट्रिकल एनर्जी देयर विल बी अ केमिकल चेंज वहां पे केमिकल चेंज डेफिनेटली अगर आप देखोगे वाटर में यहां पे केमिकल चेंज हो रही है वाटर इज गेटिंग ब्रोकन डाउन इनटू हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन मींस दैट अ केमिकल रिएक्शन इज हैपनिंग लाइकवाइज जिंक व्हेन एडेड टू द कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन वी आर गेटिंग द जिंक सल्फेट एंड कॉपर मींस दैट केमिकल रिएक्शन इज हैपनिंग सो ये केमिकल रिएक्शन एक में तो एनर्जी प्रोड्यूस होती है इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोड्यूस होती है दूसरी में तो कंज्यूम होती है तो चाहे इलेक्ट्रिकल एनर्जी कंज्यूम हो या प्रोड्यूस हो वहां पे केमिकल चेंज आती है रिएक्शन में रिएक्शन देयर अकर्स अ केमिकल चेंज देयर अकर्स अ केमिकल रिएक्शन एंड सच चेंजेस आर नोन एज इलेक्ट्रोकेमिकल चेंज और उनको हम नाम देते हैं इलेक्ट्रोकेमिकल चेंज which occur during the production or consumption of electrical energy is known as electrochemical change. इनको हम कहते हैं electrochemical change, electrochemical changes या यहाँ पे chemical changes है. The chemical changes which occur during the production or consumption of electrical energy are known as electrochemical changes. उनको हम नाम देते हैं electrochemical changes. ठीक. So this is the basic introduction. Now we can move ahead. So let us start with the basic concepts. And first we should know about कंडक्टर्स तो जब हम कंडक्टर्स बताते हैं आप 8th से पढ़ते आ रहे हो कि कंडक्टर्स क्या होता है दीज आर द सबस्टेंसेस व्हिच अलाउ द इलेक्ट्रिसिटी टू पास थ्रू देम ये वो सबस्टेंसेस होते हैं जिनमें इलेक्ट्रिसिटी पास होती है जैसे कि मेटल्स आपके पास है आयरन मेटल है कॉपर है अगर उसमें हम इलेक्ट्रिसिटी को पास करेंगे तो उनमें इजीली इलेक्ट्रिसिटी पास होती है तो अगर हम कंडक्टर्स की डेफिनेशन बताएंगे हम कहेंगे कंडक्टर्स दीज आर द सबस्टेंसेस व्हिच अलाउ द इलेक्ट्रिसिटी टू पास थ्रू them so those are known as the conductors aur yahan pe jo conductors hai hamare paas do kism ke hote hai ek hai metallic conductors aur dusre hai electrolytes okay actually hamara basic topic yahan se start hoga so let us first study metallic conductors to metallic conductors kya hote hai of course they are the conductors theek hai लेकिन दे आर यूजुअली मेटल्स ये मेटल्स के बने हुए होते हैं लेकिन एक पॉइंट सो यहां पे मैं लिखूंगा यूजुअली मेटल्स एंड द इंपॉर्टेंट पॉइंट हियर इज व्हेन इलेक्ट्रिसिटी इज पास थ्रू मेटलिक कंडक्टर जब इलेक्ट्रिसिटी पास होती है मेटलिक कंडक्टर्स में दे आर नॉट अंडरगोइंग एनी सॉर्ट ऑफ केमिकल डिकम्पोजिशन और डिस इंटीग्रेशन ठीक है और केमिकल चेंज वहां पे कोई केमिकल चेंज नहीं होती है मैं ऐसे अंडरस्टैंड करूंगा इफ आई एम टेकिंग दिस आयरन रॉड दिस इज अ मेटल लेट अस सपोज दिस इज एन आयरन रॉड एंड आई एम पासिंग द इलेक्ट्रिसिटी थ्रू इट एंड व्हेन आई एम पासिंग द इलेक्ट्रिसिटी थ्रू इट डू यू फील देयर इज एनी चेंज केमिकल चेंज ऑन द आयरन इन द आयरन रॉड नो इट विल रिमेन एज इट इज कंपोजिशन इज आयरन इट विल रिमेन एज इट इज ओके इट विल रिमेन एज आयरन सो देयर विल बी नो केमिकल चेंज व्हेन द इलेक्ट्रिसिटी इज when electricity passes through the metallic conductors theek hai so that is an important point so they are usually metals they do not undergo any simultaneous chemical decomposition when electricity is passed through
जब हम इनके थ्रू इलेक्ट्रिसिटी को पास करते हैं, दे डू नॉट अंडरगो एनी सॉर्ट ऑफ केमिकल डिसइंटीग्रेशन और डिकम्पोजिशन, और दे डू नॉट अंडरगो एनी केमिकल चेंज, ठीक है, व्हेन इलेक्ट्रिसिटी इज पास्ड थ्रू मेटलिक कंडक्टर. सो दैट इज अवर सेकंड पॉइंट. नंबर थर्ड पॉइंट यहां पे, तो ये मेटलिक कंडक्टर्स अगर हम देखेंगे, सो हाउ इट इज बिकॉज ऑफ व्हाट द इलेक्ट्रिसिटी इज पासिंग थ्रू देम, व्हाट आर द चार्ज कैरियर्स. ये यहाँ पे चार्ज कैरियर्स क्या है जो मेटलिक कंडक्टर्स में इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं, दोज आर द फ्री इलेक्ट्रॉन्स. तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे इन जो ये मेटल्स हमारे पास है, चाहे सिल्वर है, कॉपर है, गोल्ड है, ठीक है, तो इनमें जो इलेक्ट्रिसिटी पास होती है, इट इज बिकॉज ऑफ द मूवमेंट ऑफ द फ्री इलेक्ट्रॉन्स. जो ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, ये मूव करते हैं, जिसकी वजह से ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं. सो यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट, चार्ज कैरियर्स और द फ्री इलेक्ट्रॉन्स. फ्री इलेक्ट्रॉन्स, चार्ज कैरियर्स यहाँ पे फ्री इलेक्ट्रॉन्स है. और अगर मैं एग्जाम्पल दूंगा तो मैं लिखूंगा गोल्ड है, सिल्वर है, कॉपर है, आयरन है, कोबाल्ट है, निकल है, एटसेट्रा. क्लियर? वन मोर थिंग जो इसमें हम ऐड कर सकते हैं वो ये कि इट इज नॉट ओनली द मेटल्स, इट इज नॉट ओनली द मेटल्स विच आर कंडक्टेड इलेक्ट्रिसिटी इन द क्लास ऑफ मेटलिक कंडक्टर्स, बट देर आर सर्टन नॉन मेटल्स ऑल्सो विच कंडक्टेड इलेक्ट्रिसिटी. फॉर एग्जाम्पल, यू हैव गॉन थ्रू इन योर 10th क्लास ग्रेफाइट. So graphite is a non-metal which is conducting electricity, but it is conducting electricity. What are the charge carriers in the graphite? Again, those are the free electrons. So free electrons are conducting the electricity even in the non-metal graphite. And certain minerals, बहुत सारे minerals भी conduct electricity करते हैं, और वो भी हम study करते हैं मेटलिक कंडक्टर्स में. अब मसला है, हम उनको स्टडी क्यों करते हैं, ये तो नॉन मेटल है, ये तो मिनरल्स है, इनको हम स्टडी क्यों करते हैं मेटलिक कंडक्टर्स में, क्योंकि बोथ, चाहे ग्रेफाइट हो या मिनरल्स हो, दोनों में चार्ज कैरियर्स जो है वो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है. दैट इज व्हाई दिस मेटलिक कनेक्टर्स आर ऑल्सो नोन एज इलेक्ट्रॉनिक कनेक्टर्स, इसीलिए हम इनको इलेक्ट्रॉनिक कनेक्टर्स भी कहते हैं. गॉट माय पॉइंट? नाउ कमिंग टू द पॉइंट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट्स. सो इलेक्ट्रोलाइट्स क्या होते हैं, ठीक है, तो हमारे पास कुछ ऐसी सब्सटेंसेस है जिनका अगर हम मोल्टन स्टेट लेंगे, मोल्टन स्टेट मीन्स कि अगर हम इनको मेल्ट आउट करेंगे, ठीक है, या उनका एक्वस सॉल्यूशन लेंगे, एक्वस सॉल्यूशन मीन्स कि वो सब्सटेंस हम डिजॉल्व करेंगे वाटर में, ठीक है, सॉल्यूशंस आपने पढ़ा है, पहला ही यूनिट है. सो चाहे इलेक्ट्रोलाइट्स क्या होते हैं, ये वो सब्सटेंसेस होती है जिनका हम अगर मोल्टन स्टेट लेंगे या इनका एक्वा सॉल्यूशन लेंगे, ठीक है, तब जाके अगर हम इनमें इलेक्ट्रिसिटी को पास करेंगे, दे आर एबल टू कंडक्ट द इलेक्ट्रिसिटी, दे आर कंडक्टिंग द इलेक्ट्रिसिटी. सो ये वो सब्सटेंसेस होते हैं जो इन देयर मोल्टन स्टेट आर एक्वा सॉल्यूशन इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं, ठीक है, दैट इज एन इंपॉर्टेंट पॉइंट. सब्सटेंसेस विच कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी in their molten or aqueous, in their molten or aqueous solutions, in their molten state or aqueous solutions, and also, this is important point, undergo simultaneous chemical decomposition, are known as, उनको हम नाम देते हैं electrolytes. तो electrolytes क्या होते हैं? वो substances जो conduct करते हैं electricity in their molten state या aqueous solutions, and also they are undergoing simultaneous chemical decomposition. तो उनको हम नाम देते हैं electrolytes. ठीक है? तो यहाँ पे important point है कि ये तो कनेक्ट इलेक्ट्रिसिटी करेंगे मोल्टन और एक्वस सॉल्यूशन में, और इसके साथ साथ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि दे आर अंडरगोइंग द साइमल्टेनियस केमिकल डिकम्पोजिशन. साइमल्टेनियस केमिकल डिकम्पोजिशन भी इमेज आती है, लेकिन यहाँ पे अगर मेटलिक कनेक्टर्स, दिस इज अ कंट्रास्टिंग फैक्टर विद द मेटलिक कनेक्टर, कंट्रास्टिंग फैक्टर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट्स विद द मेटलिक कनेक्टर्स, के ये साइमल्टेनियस केमिकल डिकम्पोजिशन में नहीं जाते हैं. क्लियर? सो व्हाट डज दैट मीन? ठीक है,
साइमल्टेनियस केमिकल डिकम्पोजिशन में नहीं जा रहे, जैसे कि मैंने अभी ये इलेक्ट्रोलाइट्स दे आर अंडर दीज आर नॉट अंडरगोइंग द साइमल्टेनियस केमिकल डिकम्पोजिशन बट दे आर अंडरगोइंग द साइमल्टेनियस केमिकल डिकम्पोजिशन. आई एम टॉकिंग अबाउट इलेक्ट्रोलाइट्स. जैसे कि अभी मैंने एग्जांपल बताई कि वाटर हम लेंगे, हम इसमें इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज पास करेंगे, इलेक्ट्रिसिटी पास करेंगे, तो ये जब इलेक्ट्रिसिटी इसमें पास होगी देयर विल बी अ केमिकल डिकम्पोजिशन, इट विल ब्रेक इनटू हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन गैस. क्लियर? सो जब भी हम इसमें इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज जब इसमें ये तभी इलेक्ट्रिक करंट एलो करेगा, इसमें तभी इलेक्ट्रिक करंट पास होगा जब ये उसके साथ सॉरी इसमें इलेक्ट्रिक करंट ये जब इसमें पास होगा तो इट विल अंडरगो साइमल्टेनियस केमिकल डिकम्पोजिशन. मीन्स दैट इट वाज वाटर फर्स्ट, नाउ इट इज गिविंग अस हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन. मीन्स दैट देयर इज अ केमिकल डिकम्पोजिशन ऑफ द इलेक्ट्रोलाइटिक सबस्टेंस ऑल्सो. सो दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, क्रूशियल पॉइंट. तो हम क्या कहेंगे, इलेक्ट्रोलाइट्स क्या है? ये वो सबस्टेंस है जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं मोल्टन स्टेट में या एक्वस सॉल्यूशंस में, और ये इसके साथ साथ साइमल्टेनियस केमिकल डिकम्पोजिशन, इनकी साइमल्टेनियस केमिकल डिकम्पोजिशन भी होती है. आई कैन एक्सप्लेन इट लेटर ऑन, यहाँ पे मैं बताऊंगा ये. तो अगर हम दूसरा पॉइंट, जैसे कि मैंने यहाँ पे चार्ज कैरियर